सब्सक्राइब कीजिए गेट पे अपटेक चैनल को और बेल आइकन को दबाइए डेली टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों क्या आप एक यूट्यूबर है, आपके पास कोई महंगा डीएसएलआर नहीं है, आपके पास कोई अच्छा माइक्रोफोन भी नहीं है, लेकिन आप चाहते हैं कि आपका जो वीडियो क्वालिटी हो, उसका जो ऑडियो हो वो बेहतर हो। तो आज मैं आपको एक ऐसा एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जो एप्लीकेशन आपको अच्छा वीडियो भी दे सकता है और साथ में जो ऑडियो है, ऑडियो में जो नॉइस है, बैकग्राउंड नॉइस, वो भी बहुत ही कम होगा। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। दिस इज शिबू एंड यू आर वाचिंग गेटवे ऑफ टेक। सबसे पहले हम एक एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे जो है फुटेज कैमरा। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर में, फ्री में आपको ये मिलेगा। इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे कि यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में टॉप में यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे हमें वीडियो कैमरा शूट करना है तो वीडियो कैमरा से ही शूट करेंगे वीडियो। फिर दोस्तों यहाँ पे देखिए यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, जैसे कि मैं अभी डे लाइट में शूट कर रहा हूँ तो मैंने डे लाइट कर लिया, जो वाइट बैलेंस है उसको। फिर मैं यहाँ पे दोस्तों जो ऑडियो है, ऑडियो पे क्लिक करके उसको थोड़ा लो कर देंगे, ठीक है, -8 डेसिबल कर देंगे। तो इसका जो ऑडियो है बहुत ही लो रिकॉर्ड होगा। लो रिकॉर्ड होने से क्या होगा कि जब वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो हमें बैकग्राउंड नॉइज जो है वो बहुत ही कम आएगा। और साथ में जो बाकी यहाँ पे फीचर्स है, जैसे कि मान लो जो एक्सपोजर है वो हम मैनुअल कर सकते हैं, मैनुअल हम इसे घटा बढ़ा सकते हैं। देखिए ऐसे ऐसे हम कर सकते हैं। तो आईएसओ को मैनुअली कम ज़्यादा करके हम बहुत ज़्यादा चीज़ें कर सकते हैं, जो प्रोफेशनल डीएसएलआर कैमरा रहता है बिल्कुल वैसे ही। फिर हमें अगर फ्रंट कैमरा चाहिए तो हम ऐसा कर सकते हैं, फ्रंट कैमरा। तो ऐसे जो है वीडियो रिकॉर्ड होता रहेगा और आप जो है इस तरह से वीडियो जो है शूट कर सकते हैं। देखिए ठीक है, तो आप इस तरह से वीडियो शूट कर सकते हैं प्रोफेशनल तरीके से। आपको यहाँ पे रिकॉर्ड बटन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है फुटेज कैमरा, ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर जो गूगल प्ले स्टोर है वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, सर्च करेंगे तो मिल जाएगा। तो इसमें जो वीडियो क्वालिटी है वो अच्छा होता ही है, लेकिन जो ऑडियो है उसको अगर अब एडिट करते हैं, थोड़ा लो पे शूट करते हैं ना, सेट करते हैं लो पे। मैंने -8 डेसिबल किया क्योंकि मेरे सामने रोड है, काफ़ी नॉइस होता है, लेकिन नॉइस को ये बहुत ही कम कर देता है। आपका वॉल्यूम भी थोड़ा लो हो जाता है, आप जो है वॉल्यूम को बूस्ट कर सकते हैं कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर की मदद से। रिकॉर्ड कर रहा हूँ, देखिए हेडफोन का जो माइक है ना उससे ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पे ब्लू स्नोबॉल आइज जो मेरा है वो यूज़ नहीं कर रहा, और ना ही कोई लेवल माइक यूज़ कर रहा हूँ। जो हेडफोन है, देखिए जो हेडफोन है मैं वही यूज़ कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं कि बहुत ही मामूली सेटअप चाहिए इसमें, तो आप जो है अच्छा वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। ठीक है, आप बस थोड़ा एडिट कर लीजिए तो आपको बहुत ही अच्छा वीडियो मिल जाएगा। वीडियो तो अच्छा आएगा ही, ऑडियो लेवल थोड़ा कम होगा, ठीक है। आपका जो आप जो बोलेंगे उसका ऑडियो थोड़ा कम आएगा, लेकिन जो बैकग्राउंड नॉइस है वो एकदम ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। आप जब इसको बूस्ट भी करेंगे तो भी बैकग्राउंड नॉइस बहुत ही मामूली रहेगा। अगर आप बैकग्राउंड में तो कोई एक म्यूजिक डाल लेते हैं ना, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो मुझे लगता है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड विद अस। जय हिंद।